अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज एक और वीडियो के साथ हाजिर हैं आपकी खिदमत में। आज हम लेके आए हैं आल्टो VXR 2025 मॉडल। 26,000 किलोमीटर चली हुई है। कस्टमर ने इसमें लोकल ऑयल का इस्तेमाल किया है और ऑयल ओवर चलाते थे कस्टमर। तकरीबन मतलब जो लोकल ऑयल होता है वो 3,000 किलोमीटर चलता है, जो जेन्युइन ऑयल होता है वो 5,000 किलोमीटर चलता है। तो कस्टमर क्या कर रहा था, लोकल ऑयल चला रहा था और ऊपर से 4,000, 4,500, 5,000 किलोमीटर चला रहा था। तो उसके इंजन में आवाज़ आ गई है। आज हमने इसको खोला है। पहले भी मैंने इसकी वीडियो शेयर की हुई है आपके साथ, अगर आपने नहीं देखी तो मेरे चैनल पे देख लें, कार रिपेयर सिटी यूट्यूब चैनल पे। तो इसके जो बिगन हैं वो आवाज़ कर गए हैं। एक कनेक्टिंग रॉड ख़राब हो गया है, इसकी अब हम मेन लाइन भी करवाएंगे, कनेक्टिंग रॉड भी चेंज करेंगे और मेन बैरिंग भी चेंज करेंगे सारे। तो इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल ओके हो जाएगी। मैं आपको इसका चैम्बर दिखाता हूँ जिसके अंदर जो इसके ज़र्रात हैं, जो इसका कार्बन है सारा उसके अंदर आया हुआ है। ये देखें, ये वाला, ये सारा कार्बन इसके अंदर आ गया है। तो गुजारिश आपसे यही है कि आप जब भी इंजन का काम करवाते हैं, बिलफर्ज स्मोक कर जाता है या आपके इंजन में आवाज़ आ जाती है, तो मैकेनिक आपको कह रहा होता है कि असेंबली चेंज कर दे, असेंबली चेंज ना किया करें।